इसका थोड़ा एक्सीडेंट हो गया, मैं रिपेयर करेगा और पेंटिंग करेगा। हम कैसे करेगा आप लोगों को मैं दिखाएगा। ये संतरा डिक्की, जिसका नाम डिक्की बोलते हैं, ये डिक्की भी खराब हो गया, डेंट हो गया, पूरा डेंट हो गया। हम मैं रिपेयर करेगा ताकि बनाएगा। तो कैसे बनाएगा, क्या करेगा आप लोगों को मैं दिखाएगा। ओके, शुरू करता है।